नमस्कार स्टूडेंट, मैं अब आपको 999 का टेबल बताने जा रहा हूँ। कितने का? 999 का। सिंपल, हर किसी को 99 का टेबल भी नहीं याद होता है, तो 999 तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन करने वाले के लिए कोई बड़ी चीज़ नहीं है। दुनिया में ऐसी ऐसी हस्तियाँ बैठी हैं जो बहुत कुछ करते हैं, ठीक है, लेकिन मैं लॉजिक बता रहा हूँ। तो सबसे पहले 999 के लिए हमें 99 का टेबल चाहिए। तो 99 का टेबल बनाने के लिए चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमें 99, ठीक है जी, 9 का पढ़ा लिखना। 9 एकम 9, 9 दूनी 18, 9 तिये 27, 9 चौके 36, 9 पाँचे 45, 9 छक्के 54, 9 साते 63, 9 आठे 72, 9 नीम 81, 9 दहाई 90। सेम 9 एकम 9, 9 दूनी 18, 9 तिये 27, 9 चौके 36, 9 पाँचे 45, 9 छक्के 54, 9 साते 63, 9 आठे 72, 9 नीम 81, 9 दहाई 90। अब मैंने इधर भी 9 का पढ़ा कर दिया, इधर भी 9 का पढ़ा कर दिया। हर टेबल बताने से पहले मैं एक बात बताता हूँ कि जहाँ इकाई का सिंगल है वो छोड़ दे, जहाँ दहाई के अंक साथ में शुरू हो जाते हैं, इकाई दहाई, वहाँ से उसको अंदर ले लो। तो जैसे इकाई और दहाई, 8 आपका इकाई का अंक है, 1 आपका दहाई का अंक है, जितने भी दहाई के अंक है उनको अंदर ले लिया। और इधर वाले में ऐसा ही करना है, ये लो जी। अब जो मैंने अंदर लिए हैं, जितने भी अक्षर मैंने अंदर लिए हैं, ठीक है, जो भी अंडरलाइन के बीच में मैंने पॉइंट्स लिए हैं, उनके बीच में प्लस करते जाओ, उन सभी के बीच में प्लस करते जाओ। देखो अभी हमारा 99 का टेबल रेडी हो जाता है। 99, इधर क्या है? 18 और 1 19, बाहर क्या है? 8, 27 और 2 29, बाहर की तरफ 7, 36 और 3 39, बाहर की तरफ 6, 45 और 4 49, बाहर की तरफ 5, 54 और 5 59, बाहर की तरफ 4, 63 और 6 69, यानी 69, बाहर की तरफ 3, ठीक है, 72 और यानी 72 और 7 79, बाहर की तरफ 2, 81 8 89, बाहर की तरफ 1, 90 90 और 9 99, पीछे 0। ये लो जी, आपका 99 का टेबल रेडी हो जाता है, ठीक है जी। अब हमारे पास बच गया 9, ठीक है जी। हम क्या करते हैं, यहाँ पे 9 का पहाड़ा लिखते हैं। क्या करते हैं? 9 का पहाड़ा लिखते हैं। 9 एकम 9, 9 दूनी 18, 9 तिये 27, 9 चौके 36, 9 पाँचे 45, 9 छक्के 54, 9 साते 63, 9 आठे 72, 9 नीम 81 और 9 दहाई 90। सेम जैसे कि मैंने इधर इस सर्कल के अंदर लिया था कि जो इकाई का अंक है वो छोड़ दे, दहाई का जहाँ जैसे 18 से शुरू हुआ था मैंने ले लिया। तो सेम इकाई का अंक 9 है, सिंगल है, यहाँ से 2 अंकों की संख्या शुरू हो जाती है, ये सिंगल, ये 2 अंकों की संख्या शुरू हो जाती है। तो अब इसमें क्या है, जो इकाई का अंक है उसको बाहर छोड़ दें, जो दहाई का उसको अंदर ले लें, ठीक है जी। ये मैंने अंदर ले लिया। ये साथ में लेना 999 का टेबल, सॉरी 99 का टेबल, देख लो यहाँ तक अच्छे से देख लेना। ये देखो जी, अब ये 999 यानी 999 कितना हो गया? 999, ठीक है जी। और अब ये 198, इनके बीच में प्लस का निशान देना आपने। क्या करना है? प्लस का निशान देते रहना है। जितने भी वर्ड अंदर, जो अंदर की तरफ है, बाहर की तरफ है वो छोड़ दो अलग। 198 और 199, बाहर की तरफ 8, 297 और 2 299, बाहर की तरफ 7, 396 और 3 399, बाहर की तरफ से। देखो ये 199 299 399 8 7 6 5 4 3 2 घटता जाएगा। सेम देखो अब नेक्स्ट 495 और 4 499, ये भी एक लॉजिक है अपनी तरफ में। 594 और 5 599, बाहर की तरफ 4, 693 और 6 699, कितना? 699, बाहर की तरफ कितना? 3। अब देखो इधर 792 और 7 799, बाहर की तरफ 2। इधर देखो 891 और 8 899, बाहर की तरफ 1। इधर 990 और 9 999, 0 से शुरू है। 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0। देखो 199 199 299 399, एक देखो कितना लॉजिक बन रहा है। साथ में हमारा 999 का टेबल भी रेडी हो जाता है। तो कितनी अच्छी बात है कि हम 1 से लेकर के 999 तक के टेबल कभी भी इस विधि से निकाल सकते हैं। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक व सब्सक्राइब जरूर करें। आपका अपना राजेंद्र वर्मा। थैंक यू।